दोस्तों ये बाइक के बारे में आपको क्या बताने जा रहा हूँ। हैंडल, कभी आपकी गाड़ी का हैंडल जाम है या आपका गाड़ी में आवाज़ आ रहा है खट खट करके, तो आपको क्या चीज़, जैसे जाम है तो क्या करना चाहिए। अगर आपकी गाड़ी का हैंडल फ्री है, इस समय ढीला है, तो क्या करना चाहिए आपको, वो बताने जा रहा हूँ मैं वीडियो के अंदर। इधर ऊपर एक नट है, इसको थोड़ा हल्का से ढीला करना पड़ता है, और इसके अंदर जो होता है ये देखिए, ये थोड़ा से मार के इसको, अगर जाम है तो इसको उस तरफ ढीला करना चाहिए। अगर समझ लो आपका हैंडल ढीला है, टाइट करने का तरीका यह है कि इसको ये साइड अंदर मारना चाहिए। तो आपको जो पोजीशन है वो बता रहा हूँ, वापस रिपीट कर रहा हूँ। आपका गाड़ी का अगर हैंडल जाम है तो इसको ढीला करना चाहिए। पहले इसको ढीला करना चाहिए, ऊपर का ये नट है, फिर उसके बाद में इसको मारना चाहिए उस तरफ। तो क्या क्या आपका हैंडल जो जाम है वो फ्री हो जाएगा। और वापस रिपीट बता रहा हूँ। दूसरा जो होता है हैंडल आपका, अगर समझ लो खड्डे में आवाज़ आ रहा खट खट करके, आपको मालूम है कि मेरा एक गाड़ी का जो हैंडल होता है उसमें प्ले है, तो प्ले कम करने के लिए तो इसको क्या करना चाहिए, ये वापस थोड़ा से ढीला करना चाहिए, इसको मारना चाहिए। अगर आपका हैंडल बराबर परफेक्ट टाइट हो गया तो उसी को छोड़ देना चाहिए। फिर ये जो नट होता है ऊपर का, ये टाइट कर देना चाहिए। हैंडल का प्ले और हैंडल का जाम इसी से होता है। अभी आपको दिखा रहा हूँ होंडा एक्टिवा का। अभी होंडा एक्टिवा में क्या प्रॉब्लम है दिखा दे रहा हूँ मैं आपको, पहले आप देख लीजिए। यहाँ फोकस कीजिए, देखिए अभी ये हैंडल, इसमें मैं जैसे मैंने बाइक का बताया हूँ, इसमें अलग तरीका है। तो इसके ऊपर देखो नट अंदर भी एक लगा हुआ है, किधर भी लगा हुआ है। तो आपके पास अगर समझ लो कोई चीज़ अगर मारने वाला चीज़ रहता है, जैसे मैं आपको बता दे रहा हूँ, अभी मैं आपको अगर करना है, समझ लो इस पर थोड़ा से हल्का मारना चाहिए। अगर आपको हैंडल ढीला है तो इसको थोड़ा मार के थोड़ा इसको करना चाहिए। जब आपका हैंडल टाइट हो गया, जैसे आपको चाहिए उस तरीके का टाइट हो गया, तो उसी पे करके फिर ये वाला जो नट है, ये नट को फिर टाइट करके, इसको चेक नट बोलते हैं, इसको चेक नट कर देना चाहिए। फिर घूमेगा नहीं है। अभी आपको दिखा रहा हूँ इसमें गाड़ी के अंदर क्या है। पहले आप इस पर देखिए, फोकस दीजिए, ये दिख रहा है। अभी मैं इसको हिला रहा हूँ, देखिए इसमें हिलेगा, इसे इसको बोलते हैं प्ले। इसमें प्ले है। ये देखिए, या इसमें प्ले अगर आपकी गाड़ी में समझ लो ज़्यादा है, पहले आपको क्या करना है, थोड़ा सा हल्का टाइट करके देख लेना चाहिए। अगर आपका हैंडल फ्री है, जाम नहीं है, तो आप उसी पर रख देना चाहिए। अगर टाइट करने के बाद आपका हैंडल बहुत टाइट हो रहा है, तो आपको इसको पूरा खोल के काम करना पड़ता है। जैसे कौन सेट होता है, कौन सेट भी ख़राब हो सकता है, खोलने के बाद ही पता चलेगा, ये ऊपर नहीं पता चलता है। पहले आपको ट्राई करना है टाइट करके। टाइट करके भी आपका हैंडल जाम चल रहा है ज़्यादा, जितना नॉर्मल रहता है उतना टाइट कर दिए, तभी हैंडल जाम चल रहा है, तो फिर इसको ऊपर पूरा ओपन करना पड़ता है पूरा। जैसे मान लो ये ऊपर का हैंडल, आगे के भी पूरा ओपन करके, फिर इसके अंदर गोली भी आता है, गोली भी डाल के काम हो सकता है। अगर कौन सेट कटा हुआ रहेगा तो गोली भी डाल के कुछ फ़ायदा नहीं होता है, जिसको फोक गोली बोला जाता है। तो आपको दिखा दे रहा हूँ फोक गोली। अभी मेरे पास पड़ा हुआ था, तो मैं आपको एक खाली सिंपल बता रहा हूँ। इसमें जो गोली होता है इसको बोलते हैं फोक गोली, हम लोग फोक गोली बोलते हैं। सबका बोलने मैकेनिक का अलग अलग तरीका होता है। आपको खोलने के बाद ही पता चलेगा कि इसका कौन सेट ख़राब है कि गोली डाल के काम हो सकता है, मतलब खोलने के बाद ही पता चलेगा। वापस रिपीट कर रहा हूँ, आपकी गाड़ी का अगर हैंडल जाम है तो इसको इस तरीका, जैसे इस तरफ इसको आपको फ्री करना है, इस तरफ भी ठोकना है, तो आपका हैंडल फ्री हो जाएगा। अगर हैंडल आपका जाम है तो उसका तरीका बता रहा हूँ। अगर हैंडल आपको प्ले है तो प्ले का तरीका यह है कि आपको ए साइड मारना है, जैसे ए साइड फ्री है तो इस तरफ। अगर आपका हैंडल जाम है तो इस तरफ। इसको करने का तरीका है, एरिया आपको
इसी से आप इस्तेमाल, अगर से आपके पास कोई भी चीज़ पाना नहीं है तो कोई भी चीज़ लेके, धार वाला नहीं रहना चाहिए, कोई भी चीज़ लेके इसको थोड़ा हल्का मारना चाहिए, ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना चाहिए, नहीं तो ये होता है टूट भी सकता है। तो आपको थोड़ा सा कोई भी चीज़ छीनी लेके इसको मारना चाहिए हल्का हल्का। आपका हैंडल जाम है तो फ्री हो जाएगा। तो इसको जो अंदर का जो नट होता है देख लीजिए, इसको चेक नट कर देना चाहिए। इसको इधर घुमाएं तो इसको इधर घुमा के टाइट कर देना चाहिए। जैसे आपके पास छीनी हथौड़ी है तो उसको मार के टाइट कर देना चाहिए। आपके पास पाना नहीं है तो इस तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हो, हैंडल जो जाम है उसका और हैंडल में जो प्ले है उसका।